एक दिन एक किसान खेत से अपने घर लौट रहा था। तभी उसे रास्ते में एक अजीब सा चमकता हुआ अंडा मिला। वो अंडा इतना अलग था कि किसान हैरान रह गया। उसने अंडा उठाया और अपने घर ले आया, यह सोचकर कि शायद इसमें कुछ खास बात है। अगले दिन सुबह उस अंडे से एक सुनहरा कुत्ता बाहर निकला। किसान को पहले तो यकीन नहीं हुआ, लेकिन फिर वो बहुत खुश हो गया। वो कुत्ता दिन पर दिन बड़ा होने लगा और कुछ ही दिनों बाद उसने एक कमाल कर दिखाया। वो हर दिन एक सोने का अंडा देने लगा। किसान उन अंडों को बाजार में बेचता और खूब पैसे कमाने लगा। धीरे धीरे वो बहुत अमीर हो गया। अब उसके पास अच्छा घर था, नए कपड़े थे और आराम की जिंदगी थी। लेकिन एक रात किसान के घर में एक बड़ा सा सांप चुपचाप घुस आया। वो सीधे उस जगह गया जहां सोने के अंडे रखे थे और उसने सारे अंडे खा लिए। कुत्ता ये सब देखकर डर गया और एक कोने में छुप गया। सुबह जब किसान ने यह देखा तो वो बहुत गुस्से में आ गया। उसने डंडा उठाया और सांप को मार डाला। लेकिन जैसे ही सांप मरा, कुत्ता बहुत उदास हो गया। वो चुपचाप वहीं बैठा रहा, आंखें नम थीं, क्योंकि वो जान